नादरीन, आप देख रहे हैं क्राइम टाइम न्यूज। मैं हूं आपका दोस्त खैसर खान, ब्यूरो चीफ क्राइम टाइम न्यूज। हर तरह की खबर से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और देखते रहिए क्राइम टाइम न्यूज। जो 28 तारीख की रात प्रियंका नामी ख़वातीन को कुछ जो नौजवान जो कत्ल किया और साथ रेप कर उनको जला दिया गया है। ये वाक़े पर हम लोग तमाम सुलेमान नगर, वादी-ए महमूद और jalal बाबा नगर के तमाम नौजवान एक मेमोरेंडम की शक्ल में, एक रैली की शक्ल में एक मेमोरेंडम देने के लिए हम लोग राजनगर पीएस को आए हैं। हमारा मुतालबा गवर्नमेंट से यही है कि इस तरह के वाक़यात हिंदुस्तान के अंदर आए हुए दिन होते जा रहे हैं, तो हमारे हिंदुस्तान की जो कानून है उसके अंदर हम ये चाहते हैं कि महिला जो ख़वातीन हैं उनको एक तहफ़्फ़ुज़ मिले और रक्षा ना मिले। हम ये चाहते हैं कि ये जो भी कातिल है उनको सख्त से सख्त सज़ा दे और उनको चौराहे पर फांसी दे। इसे दूसरे जो करने वाले हैं उनको भी एक सबक मिलेगा कि इस तरह का क्राइम दोबारा नहीं होगा। तो मैं हमारी गवर्नमेंट, तेलंगाना गवर्नमेंट से भी मैं अपील करता हूँ कि ये कातिलों को सख्त से सख्त चौराहे पे इनको फांसी दे और इनके साथ इंसाफ हो। और मैं दूसरे सियासी पार्टियों से भी मैं गुजारिश करता हूँ कि आप लोग इसको सियासी रंग मत दे, इस हिंदू मुस्लिम का रंग मत दे, क्योंकि कातिल होता है, उसका कोई मज़हब नहीं होता। तो मैं ये चाहता हूँ कि कोई भी इस तरह के फ़िरका वाराना कर रहे हैं तो उनसे मैं अपील करता हूँ कि हम सब मिलकर एक प्लेटफॉर्म पर आकर जो भी कातिल है उनको कातिलों को सज़ा दे। और मैं राजेंद्र नगर ACP साहब और DCP साहब जितने भी महकमे पुलिस से भी गुजारिश करता हूँ कि जो भी कातिल है उनको सख्त से सख्त सज़ा दें और उनको फांसी की दें।